अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं? तो आज मैं आपके लिए लिविक की वीडियो लाया हूँ। तो इसमें मैं अपने दोस्त के साथ खेला था और रैंक पुश करने का बोल रहा था। तो मैंने कहा आ जाओ, मेरा कंटेंट भी बच जाएगा तो हम वीडियो भी बना, तुम्हारा रैंक पुश भी हो जाएगा। उसने कहा तो चलो सही, स्टार्ट करते हैं। हमने बंद लगाया। फिर अभी यहाँ पे हम लोग ये ज़रा सेव कर लेते, तो मेरे श्राइन के पास तरह के बंदे भी मिल जाएंगे थोड़े से, और क्या मैं अपना रैंक पुश भी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने मज़े से रूट करी अपनी, फुल मज़े से। यहाँ पे पता नहीं बहुत लग रहा है, पता नहीं समझ नहीं आया, पता नहीं बंद बंद लग रहा है हवा में से। तो फिर अभी नीचे उतर हैं, अभी तो मज़े से लूट कर रहे हैं। यहाँ पे हमारे VSS वगैरह सब मिल ली थी, लेकिन हम उठा ही नहीं रहती हुई। हमारे पास थी P90। मुझे थोड़ी सी ख़राब लगती है, लेकिन 30 मैच में अच्छी लग रही थी क्योंकि 50 एम है ना। तो जब तक कार 90 थी तो ये सही करती हुई रह ली, तो मैंने यही उठा के रख ली। यहाँ पे तो उधर से फायरिंग की आवाज़ें आ रही होती हैं, लेकिन हमने कहा पहले लूट वूट कर लो। मेरे वो मतलब दोस्त जो था ना मेरे साथ जो खेल रहा था, उसने भी यही कहा था, तो हमने कहा अभी कर लो। फिर मेरे को आती है यहाँ से आवाज़, पता नहीं फुट स्टेप की आ रही होती हैं। तो मैं इधर उधर देख रहा हूँ तो बंदा किस तरफ से आवाज़ मेरे को आती है, फिर पीछे देख मैंने मारा। अभी देखिएगा मेरे बंदे की होशियारी, मेरा जो दोस्त है मेरा तो बोलता है मुझे मारने दे। मैंने कहा चल जाके अभी आगे एक और बॉट भी वो चोरी करेगा मेरा। ये हमारा 15 किल्स था, मतलब टीम 15 किल्स गेम प्ले था। तो ये देखें पूरा आप। ये भी हम आगे जा रहे हैं, अभी पीछे एक और बॉट आएगा। मैं समझा रियल होगा, मैं लेडियाँ यहाँ पे आराम से। मारना तो ये हमारा बंदा चोरी कर लेगा ये भी। फिर उसका हंस रहा है भाई मज़े से, बोल रहा है ये देख तेरे भाई ने चोरी कर लिया ये वो। मैंने कहा भाई पुश करा रहे हैं, हमारा भी कंटेंट बनने दो, क्यों भाई नहीं बोल रहे, नहीं बोल रहे हम भी। यहाँ पे हम बंदे बंदे ढूंढते हैं। यहाँ पे लूट वूट हुई हुई थी, तो हम यहाँ पे ढूंढने, यहाँ पे मुझे M416 मिल गई। मैंने सोचा कौन से गन, मैंने P90 फेंक दी यहाँ पे। तो अभी यहाँ पे लूट करी, यहाँ पे भी शायद हमने लूट करी थी। यहाँ पे हम लूट कर रहे थे, मेरा दोस्त अलग घर में कर रहा था, मैं अलग घर में कर रहा था। वहीं पे उठा लिया बैंडेज यहाँ पे। लेकिन इस मैच में ना हीलिंग की बड़ी कमी हुई थी मेरे को। 2 फर्स्ट एड थे, लेकिन वो भी बड़े कम लग रहे थे क्योंकि इतना मतलब मारे जा रहे थे, अजीब मारे जा रहे थे लोग, इसलिए। यहाँ कोरोना से बंदों की मारने की लड़ने की आवाज़ आ रही थी, लेकिन हम गए नहीं। हमने कहा पहले लूट कर लो यहाँ से। ये यहाँ पे गन उठा ली हुई। गन रेड ना आप हमेशा उठाया करो, यूटिलिटीज वगैरह उठाया करो, इससे ना बंदा मतलब कोशिश करो। अगर आप 2v4 कर लेते ना, हम कोशिश कर रहे थे कि ज़्यादातर ना हम दूर दूर से बंदों को डैमेज देते रहें, लेकिन यहाँ पे हमें इतना करना ही नहीं पड़ा। हम खुद जा रहे थे, थर्ड पार्टी वगैरह कर रहे थे, दिमाग से खेल लेते, किल भी उठा लिए थे, और मतलब चिकन भी आ गया था हमारे हाथ में। इसलिए यहाँ से फाइटिंग की आवाज़ आ रही होती, तो मैं यहाँ पे स्कोप खोल रहा होता हूँ। वापसी खोला तो बंदा नजर आया, मारने की कोशिश करी, लगी नहीं उसको, क्योंकि मैंने उसका हेड पर रखी। जब भी ऐसे बंदा भाग रहा होगा ना, थोड़ा आगे रख के मारनी चाहिए, वैसे आपको पता ही होगा, लेकिन जिनको नहीं पता उनको बता रहा हूँ। फिर मैं ऐसे यहाँ पे वापसी देख रहा हूँ तो कोई नज़र नहीं आता। मैं यहाँ पे वापसी करने के लिए निकालता हूँ, मेरे को बंदा नज़र आता है, रेड डॉट से मार देता हूँ। तो मैं अब 4x खाता हूँ। मैंने बिल सिक्योर कर लो भाई तरीके से, बस हो गया। फिर मैंने कहा जान बोर्ड ये मारा हुआ होता है, पता नहीं बोर्ड का होता कौन ना होता, मैं उसको ख़त्म कर देता हूँ। जैसे यहाँ पता नहीं पी के तो बंदे की गोलियाँ आती हैं यहाँ से। टीममेट भी आया था फिर यहाँ पे। फिर मैंने अपने टीममेट को बोला, वो टीममेट हमारा लूट में ले जाता है। लूट के भूखे हैं भाई हमारे टीममेट भी, जैसे एनोनिमस सर के भूखे हैं ना, वैसे हमारे भी भूखे हैं। यहाँ पे मैं देखा, मेरे पास स्मोक की, तो मैंने अपने दोस्त को बोला यहाँ पे भाई वो फेंक दो, कहते हैं स्मोक। तो वो बोलते हैं कहाँ पे, तो बोलते हैं यहाँ पे। फिर अच्छा फेंक रहा, फेंकने लगता है, मैं यहाँ देखा होता हूँ, फिर बोलते हैं फेंक दिया। फिर मैं वापस जा रहा होता हूँ, बंदे थे वो बंदे आ रहे थे बंदे, तो मैंने कहा वो मार ना दे कहीं बीच से। फिर हम लोग गए थे अंदर। यहाँ से मैं छत पे जाती एक बंदा नॉक करता हूँ, फिर हम फुल रेड डॉट से। अभी देखें नॉक कर जाता हूँ, बंदा फाइट ले रहा होता है ना,
उसके बाद मैं एक नेट कर रहा होता हूँ, अच्छा खासा बिल्कुल सही नेट जा रहा होता है, पता नहीं क्या मेरा हिलता है मोबाइल, मतलब मोबाइल की स्क्रीन हिलती है, वो लगा हुआ है ना जैरो, तो मोबाइल की स्क्रीन हिलती है तो फिर वो नेट नीचे गिर जाता है जी। फिर मैं यहाँ पे ऐसी टीवी पे लेके वो कर रहा था, फिर मैं अपने दोस्त को बोलता हूँ भाई यहाँ से हट, नेट देख, मैं ही हट जाता हूँ, मैंने कहा तू तो हटेगा नहीं, मैं ही हट जाऊँ। यहाँ पे मेरा नेट इशू हो गया थोड़ा सा, पिंग आप देख लें, पता नहीं रेड आ रही है, 300 600 आ रही थी बार बार। यहाँ पे मैं नेट कर रहा होता हूँ, क्या पता नहीं कैंसिल आ रहा है, पता नहीं क्या ग्लिच है पबजी के जीबी। तो फिर यहाँ पे मैं नेट कर रहा होता हूँ, अभी गलत ही नेट हो जाएगा, नेट बिल्कुल सही हुआ था, बंदा ही नहीं मरा था। हाँ, इस वाले घर में बड़ी कैंपल लॉबी थी, मतलब कैंपर स्पॉट था पूरा ये, पता नहीं मेरे को समझ नहीं आता, ये अलग था, 2 3 बंदे अलग थे, चार चौथा अलग था। अभी देखिएगा, एक बंदा मैंने मारा, अभी याद रखिएगा, अभी एक बंदा मेरा मेरा दोस्त मारेगा उसी से, देखें आप, ये भी मारेगा, मैं कार्नेटेड निकालूंगा ना, उसके बाद मैं कार्नेटेड निकलूँगा उतनी देर में उसी से मार देगा मेरा दोस्त। एक बंदा मैं मार चुका हूँ अभी, पता नहीं ये 5 बंदे 6 बंदे टीम अप करके खेल रहे थे शायद, 6 बंदे, 5 एक अलग था। ये देखें, ये बंदा मारा मेरे दोस्त ने वहीं से, अब वो कहेगा रश कर, मैंने कहा नहीं यार, बंदे बीच आगे पीछे से मार देंगे, बोलता है कर दे कुछ नहीं होता, मैंने कहा चलो भाई आ जाओ। तो फिर हम लोग अभी मैं इसको बोल ही रहा होता हूँ, फिर ये मुझे बोल रहा है होता है, मैंने कहा आ जाओ फिर। मैंने दरवाजे पे हम रखा हुआ था, लेकिन कोई आया ही नहीं, मैंने कहा एक ही बंदा ऊपर घुसो, ऊपर जाऊँगा, यहाँ ऊपर का तो सिस्टम ही अलग होगा, 3 बंदे, एक मैंने मेरे दोस्त ने मारा था, एक मैंने मारा था, फिर भी 3 बंदे अंदर, एक टीम, मतलब ये टीम अप करके खेल रहे थे ना, तो मैंने कहा ये तो बड़ी कैंपल लॉबी है, क्या करा जाए। मैं अपने दोस्त से मांगता हूँ, वो क्या कहते हैं मेड किट, अभी बोलता है अच्छा रुको देता हूँ, अभी हिल कर रोता फिर आता है, यहाँ बोट आता है, मैं मार देता हूँ फ़ौरन से, मुझे वो मिल जाता है मेड किट। मेरा दोस्त बाहर चले जाता है, बोलता है बाहर से तो नहीं कूद रहा, देख लेता हूँ, तो मैं वापसी ऊपर जाता हूँ, फिर अभी देखिएगा मैं वापसी ऊपर जाऊँगा, नॉक हो जाऊँगा, ऐसे दोनों एम करके बैठे हुए होते हैं, जैसे पता नहीं जैसे ही आएगा हेड ही हेड देंगे, देखिएगा पीक पीक करके बैठे होंगे, मारी थी हमने, अभी ये देखिएगा पीक करके कैसे बैठे होंगे, मैंने कहा एक मर गया, मर जाएगा, ये मर गया, इतनी जल्दी मारा कैंपर के बच्चे ने। मेरा दोस्त मेरे को रिवाइव देखा, वो नीचे आके नेट करेगा, मेरा दोस्त बोलते ही मर जाएंगे, लेकिन नेट आया, मैंने कहा नहीं मरेंगे, दूर गया नेट, मैंने देखा नेट दूर गया, मैंने कहा बस रिवाइव कर, नहीं मरेंगे, हल्का सा डैमेज होगा, फिर वो वही होता है जो मैंने कहा था, हल्का सा डैमेज हुआ। फिर मैं अपने दोस्त से मांगता हूँ, वो बोलता है नहीं है भाई, वो क्या कहते हैं हीलिंग, तो मैं अपने पट्टियाँ फुट्टियाँ ही मार रहा होता हूँ। तो ये तकरीबन ये बड़ी ख़राब चीज़ लगती है पट्टियाँ पुट्टियाँ मारना मेरे को, क्योंकि भाई आधा घंटा तो इसी में लग जाता है, जोन भी आ रहा होता है जी। मैंने अपने दोस्त को बोला ये कहाँ ले आया तू मेरे रश करवाने के लिए, तो बोलता है भाई यार मेरे को क्या पता था 5 बंदे हैं, मेरे को लगा 2 होंगे, मार देंगे आराम से उनको। तो अभी हम वेट ही कर रहे थे कि हमारा जोन भैया भी आ गए लात से मारना हमको, इस जोन ने बड़ा ख़राब काम किया। ऐसी जगहों पे आते हैं जहाँ में फाइट हो रही हो बड़ी गंदी वाली, तो फिर मैंने कहा चलो वापसी रख करते हैं, फिर मैंने कहा नहीं बाहर चल जाते हैं, कूदेंगे ये लोग। एक बंदा पता नहीं कहाँ से आती है मेरे को मार देता, फुट स्टेप वगैरह कुछ नहीं आया था मेरे को उस वक्त, उसके सिर्फ पता नहीं प्रिंट आया होगा, मैंने प्रिंट देखा नहीं शायद उस वक्त, तो इसलिए मैं उसकी वजह से ना हो रहा था मेरा दोस्त। अभी क्या करता है आप आगे देखें, लूट वूट करके यहाँ पर खड़ा होता हूँ कि बाहर आएंगे वो लोग, देखें प्रिंट ही नहीं आ रहा है, पता नहीं कहाँ से आ गया, मेरे को समझ ही नहीं आया था, मतलब फुट स्टेप नहीं आए थे उसके, क्योंकि मैं ऊपर वाले पर ध्यान था मेरा। अभी ये मेरे दोस्त ना मेरे को 1v3 करके बाहर दिखाता था, तो 2 बंदे मार दिया उसने, मैंने बोला एक और यहाँ पे इसने मार दिया, लगा जल्दी रिवाइव दे, भागते हैं हाथ लगा दे जल्दी, हाथ लगा लिया। फिर यहाँ से अभी हीलिंग करके हम जोन से बाहर ही जा रहे होते हैं, अभी एक और भैया मिलेंगे हमको जोन से बाहर जाते जाते, वो फायरिंग देते हैं, लेकिन हमारी हीलिंग नहीं होती, वरना हम वहीं रुक जाते। यहाँ पे मैंने लूट वूट करी थोड़ी सी, वो बैंडेजेस उठा ली और एमो शैमो भी उठा ली थोड़ी सी यहाँ पे हमने,
भाई मैंने कहा भाग कहाँ रहा है, बग्गी है, तो बोलता चल ले आ लिया। अपने दोस्त को मैंने बोला हम बग्गी में बैठे फ़ौरन से ही। मेरे और यहाँ पास से कल की शाह का नारा पकड़ा हमने। चल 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 चल। ये ग्रास खाली कर कर आया अपन दोनों। ये शुक्र तो मैं वो शुक्र रखी है है, वीडियो लिविक को का प्ले। रोन बड़ा गंदा खाते हैं, वीडियो छोटा डालिए इस रोन पे। मिलता, वरना बता वो रहा हम है बचते ही नहीं। वीआईपी हो गया लड़के, यहीं वीआईपी से हो ज़्यादा गया। होते हैं। ये असली मेरी भी वीडियो आई है। मेरी पूरी डाली हो, शहीद ने भी बचाया तुझे। ये बंदा मारने लग जाता पीछे से, मैंने कहा नहीं अभी यहाँ रोक रोक रुकेंगे ना, रोक रोक ऊपर रोक नहीं रोक, तो ऊपर पीछे से एक बंदा पड़ने है, लग स्कूटी गई। स्कूटी मैंने जल्दी कंपाउंड घुमा में घुमा जाके रोक गाड़ी दी गाड़ी। घुमा यहाँ घुमा पे घुमा, ब्रेक रश मार रहा रश हूँ, आगे रश कुछ रश। जाती है, पता नहीं क्यों गाड़ी। रश खेलेगा तेरा भाई, रश अच्छे रश। फिर यहाँ पे मैं इधर हीलिंग आना, वीलिंग लेने मारता देना हूँ तुझे। तो फर्स्ट एड दे देता है मेरे को, इधर पता आ नहीं। इधर इधर आ यहाँ इधर मैंने आ इधर आ। बैंडेज उठा लिया एक्स्ट्रा, ये क्योंकि ले यहाँ पे ले, ही पता एक नहीं ये ले, मेरी एकदम से बार बार वो मतलब हीलिंग गिरे एक ये जा ले। रही थी, गिरी जा रही थी। मैंने यहाँ से सब पेन क्लेवर ले लिया, बेस्ट दे, सभी ले ले मुझसे तू। लेकिन लगाया नहीं तेरे वाला पेन क्लेवर। एनिवर्सरी मैंने वैज भी ले लिया अपने दोस्त से। ऊपर मैंने बैंडेजेस लगाई। सुबह बेटा शिव शेडो आ जाता है मैदान में, तो गर्मी फिर थोड़ी बढ़ से जाती है, समझे आप। गर्मी थोड़ी बढ़ जाती है। पे मैं टीपी भी शेडो ले रहा वजह था, से सादा भी दिमाग दिखेगा। स्पीकर मैं चाहिए सिक्स पीछे। एक्स फुल सिक्स एक्स बंदा ना करूँगा, मैं एडजस्ट करने के लिए खोलता हूँ सिक्स एक्स। शेडो पूरा ने खुल आज जाता है भी बैग ना दिखेगा, भर मेरा के रखा दोस्त है मेरे को नीचे। देगा सिक्स एक्स। अभी तो पहले अजीब हो जाती है जब इतनी सारी लुड़ा आती है ना, बंदा पागल हो जाता है, कहाँ लगाओ कहाँ लगाओ। चाहिए चिकन पब्लिक ओपी बोलती है, तो अभी नॉर्मल मैं बोलती है सिक्स एक्स लगाता हूँ पब्लिक। M4 में। देखिएगा अभी बंदी मैं सिक्स चाहिए, बंदी एडजस्ट चाहिए। करूँगा, सिर्फ अब पता आप नहीं कहाँ सबको चले क्या जाएगा बोलोगे, सिक्स शरीर ने एक्स। क्या करा है। बंदे को मार दूंगा मैं ऐसी फुल सिक्स एक्स। देखिएगा अभी ये हाँ, देखें, और ये कितने मैंने करे एडजस्ट बंदी। करने के लिए बोला था। उसने अभी ऊपर बंदा ऐसे देख के जल्दी ऐसे अब कैसे, हमने बोला बंदे को ऐसे कैसे भाईजान, नहीं नहीं ऐसे नहीं कैसे, नहीं फिर नहीं हमने नहीं। उसको लैपटॉप लेके फिनिश किया। फिर मेरा दोस्त बोलता है एक और बंदा ऐड कर लेगा। मेरे को लगा उसके इसी पीछे का ही बोल रहा है, Marked a मैंने कहा location. मर गया। बोलता है नहीं पीछे की मरा, नहीं स्मोक मरा, एक और ही स्मोक मरा। उसने अच्छा, जल्दी आओ। पहले मुझे लोकेशन नहीं पता, मेरे को नहीं पड़ती है। पढ़नी पीछे फिर मैं यहाँ पे आके तो हील मारता हूँ। Watch out! मैंने ऊपर अपने जाके दोस्त को मार कहा तो ऊपर। ऊपर से ले जाओ, ऊपर से मार, यहाँ पे नहीं रुक, क्योंकि भाई दो तीन भी हो सकते हैं। नहीं मरा। फिर मैं डैमेज जाता एक हूँ ऊपर शायद, वाइट हाँ कलर का सूट है वो। मैं ऊपर डैमेज जाता हूँ। वाइट कलर का इस वाले सूट घर है। के, इस वाले रश घर के रश ऊपर रश गया। भाई रश। ऊपर से जाके मैंने यहाँ से पीक नहीं ली, नहीं फिर इसको नहीं, मार देता हूँ तू मैं। नीचे रह। ये आया, चलो निकलो, पहली नहीं फुर्सत में नॉक निकल। हीलिंग ले ले पहले मुझसे। मैंने नॉक अपने दोस्त से हील मांगी, क्योंकि पता नहीं गया। मेरे को क्या हील की पता नहीं इतनी कमी एक्स्ट्रा क्यों लग नहीं रही है ये, थी इसमें, आखिरी वरना मैं अब हीलिंग नहीं है इतनी मेरे नहीं पास लेता। कुछ भी। मैंने सोचा वहाँ नहीं पर तेरे है ना अलग तेरे से, पास बोलता है नहीं मेरे पास यही थे। मैंने कहा चल वापसी ले जा तू। तो मैंने अपनी हीलिंग करी, बैंडेजेस लकी बूंडेजेस मारी। ग्रोथ में तेरे को दे फिर दूंगा। दो ही बंदे बाकी थे अभी, हमने कहा इजी लेके फाइट करेंगे, आराम से जीतेंगे। मैंने आप सबको गाओगे फिर। तो फिर बात यहाँ पे मैंने बात क्या बैंडेज कहोगे मारी सबको, पूरी पूरी। शरीर ने क्या फिर करा है। मेरा नहीं दोस्त बोलता है जोन ये ना पकड़ो। भाई मैंने कहा जूस बेटा ले मुझे यार, देख जूस लो, मैं पिए जोन आपसे पहले से जा रहा हूँ। जल्दी से बोलता पिए। है अच्छा अच्छा ये मैं और भी तू आया। नॉक पड़ेगा फिर। बोलता है गाड़ी लूँ, मैंने कहा नहीं गाड़ी नहीं लेंगे मैं ना नहीं तो कहता हूँ लोकेशन लो। पैदल जाती है। बोलता है हाँ ये भी बात है, चलो पैदल ही आ मैं जाओ। तो कहता हूँ भाई तो लो। हम जा ही रहे होते हैं पैदल पैदल, मैं नहीं कि यहाँ नॉक पे कर रहा हमें हूँ, मैं आगे बंदा कर नज़र रहा हूँ। आएगा, अभी देखिएगा। ये जो कर दिया दोनों मैंने थे ना, स्मोक दोनों कर एक ही दिया। टीम के थे। ये भी है डुओ खेल रहे थे, पता नहीं फोर और मैन, ओपी है पता नहीं बराबर। पूरा स्क्वाड खेल रहा था। दो बंदे मर गए थे, Marked an कुछ पता airdrop. नहीं है। यहाँ पे मैं गलती से पुरोन आता हूँ, फिर मैं आगे जा रहा हूँ, ये बंदा नज़र आएगा। यहाँ पे अच्छा खासा डैमेज दिया इसको, पत्थर आ गया वो तो बीच में। मैंने स्मोक करो मैंने स्मोक करो। फिर तुम यहाँ से भी वहाँ भी मेरे को बंदे आवाज़ आती, हंसने मेरे को नॉक नहीं लगा होना। फिर दो बंदे हैं मेरे निकल ऊपर, चल इधर गया यहाँ पे दो चल बंदे। चल चल। तो फिर मैं अभी देखिएगा नीचे से जाऊँगा। मैं फुल गंदा रोटेट मार के जाता हूँ पूरा इसके ऊपर। पहले मैं यहाँ से जाता हूँ, जैसे इसको करता हूँ पीछे हट जाता है। तो ये बड़ा गंदा रोटेट मारा इसमें मैंने। फिर यहाँ से खुलता हूँ, नज़र ही नहीं आ रहा होता। अब मैं ये पीछे से घूम के जाऊँगा, धीरे धीरे मेरा बंदा नॉक फिनिश हो जाएगा। उसने एक वो मैं कहा लो उसने एक भाई, मैंने पत्थर कहा के अब पीछे, इजी, उसने एक उसने बोला पत्थर के इजी पीछे। रहे, इजी रहे, इसी छोड़ तू वाले चिकन उसने ले। इसी Marked a वाले पत्थर के पीछे। location. मैंने बोला सही है भाई। ब्लू कलर की ड्रेस में, ब्लू कलर के उसने एक फिर नीचे यहाँ वाला पे बंदा इसको नीचे। बैठ के फिर आराम मार से मार हीलिंग मार मार मार, रहे थे। गिरा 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 उसने इसको गिरा मैंने इसको। यहाँ पे इसको नॉक किया। उसने एक ही उसने एक फिर ही। एक मैंने आराम से बोला अबे इजी उसने है, मैंने कहा एक ही इसको उसने जाने दे, एक इसका ही। बंदा रिवाइव देने वहीं आएगा ना इसको जहाँ मैं हूँ तो वहीं मार दूंगा। जहाँ मैं हूँ वहीं बैठा हुआ है। मैंने इसको बिल्कुल चिल फिनिश रही हो नहीं चिल किया। रही यहाँ हो। पे वो मैं नॉक है थोड़ा ना, वो जो मतलब वो तूने नहीं होता, मारा वो पैनिक नॉक है पैनिक ना। हो गया था। उसने वो रहा उसने इसको फिनिश कर, उसने उसको फिनिश करके जा रहा है। ये उसको जा रहा फिनिश वो कर, देखो, उसको मैंने कुछ फिनिश कर। करा नहीं।
फिनिश कर, जल्दी कर, ये जल्दी कर, देखिए टैप टैप खुद ब दियो, खुद ही टैप टैप नेड दियो, हाथ में आ टैप जाएगा टैप दियो। मेरे। नीट नहीं कर असलैन, गोली से रोक जाएगा, नहीं, गोली ये बाय उसको बोल देना फिनिश फिर करने के लिए उसको। कर रहा था, तो मेरे दोस्त ने बोला नहीं नहीं फिनिश नहीं करता। बहुत आला लड़के, ओपी पब्लिक ओपी फिर यहाँ बोलती पे है। हमें मिलता है विनर बहुत आला विनर पब्लिक ओपी चिकन बोलती है। डिनर। 10 किल आज के लिए बस इतना ही, फिर लड़के। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। शेर शेर अगर लाइक वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़। लाइक तुम भी दो बेटा।